that I am sharing the screen with you. आपको पता कौन सा पेज नंबर है? सर 23 सी। श्योर आज हमारा खत्म हो जाता अगर आप कल आते तो। हाँ जी 23 सी सर, 26 सी टोटल, 23 थे सी अपना। मुझे याद है मैं ना, ये देखो पहले एक चीज बताऊँ आपको, मैंने भी ये माया वर्ड आता ना बार बार MYA। हाँ जी हाँ जी सर। पता है? नो सर नहीं पता ना, बताता हूँ अभी। ये ऑब्जर्वेशन है, ऑब्जर्वेशन नहीं, ऑब्जर्वेशन जो होती है बताता हूँ अभी मैं, पहुंच जाए हम। ये 23 पे आ गई, ये 23 है, ये तो हो गया था ना। यस सर। 24 से माया मीन्स है मिलियन इयर्स एगो, मिलियंस इयर्स एगो माया यानी लाखों साल पहले। और एक आता वर्ड बीपी, बीपी बिफोर प्रेजेंट, उसका मीन्स है बिफोर प्रेजेंट। एक वर्ड आता है बीसी, बिफोर क्राइस्ट यानी कि ईसा मसीह के जन्म से पहले, जन्म से पहले। हाँ जी सर। एक वर्ड आता है एडी, एनो डोमिनो कुछ ऐसा नाम है उसका, मैं अभी बताता हूँ। मैंने ना कल स्क्रीनशॉट लिए थे, गिव मी वन मिनट जस्ट। माया है मींस मिलियन इयर्स एगो, ये ऑब्जर्वेशन है, एब्रिविएशन सॉरी। बीसी का मतलब है बिफोर क्राइस्ट, एडी होता है एनो डोमिनी इयर्स ऑफ द लॉर्ड, या फिर मैं इयर्स ऑफ द लॉर्ड मींस ये मान के चलिए कि ईसा मसीह के जो साल से उसको हमने कब काउंट किया, या फिर आप ऐसा मान के चलो कॉमन ईरा कि सी ई भी इसको बोलते हैं और एक बोलते हैं ये एडी मींस आफ्टर डेथ भी मान सकते हैं, उसकी डेथ के बाद ईसा मसीह की। बीपी मींस होता है बिफोर प्रेजेंट, बिफोर द प्रेजेंट ऑफ और बीपी। ये है, ये हज़ा के बारे में आपको पढ़ना है, ये ना हज़ा है, मैंने आपकी बुक भी देखूंगा पहले, पहले इसको देखते भी क्या है ये। पढ़ोगे आप इसको? यस सर। The Hadza are a small group of hunters gatherers living in the vicinity of the lake Ewaisi, a salt river valley lake. The country of the eastern Hadza, dry rocky savanna dominated by the thorn scrub and the Asian trees, rich in the wild food. Animals are exceptionally numerous and were certainly commoner at the beginning of the century. Elephant, rhinoceros, buffalo, giraffe, zebra, waterbuck, grizzly, warthog, baboon, lion, leopard and hyena are the all the are smaller animals such as the porcupine, hare, jackal, tortoise and many others. All the and these animals apart from the elephant are hunted and eaten by the Hadza. The amount of meat that could be regularly eaten without endangering the future of the game is probably greater than anywhere else in the world where hunters and gatherers live or have lived in recent past. Vegetable food roots, berries, the fruits of baboon trees, etc., though not only obvious to the casual observer, is always abundant even at the
height of the dry season in the year of the drought, the type of vegetable food available is very different in the 6 month wet season from the dry season, but there is no period of shortage. The honey and grubs of 7 species of wild bee are eaten. Supplies of these vary from the season to season and from year to year. Source of water are widely so distributed over the country in the wet season, but are very few in the dry season. The herds are considered that about 5 to 6 kilometers is the maximum distance over which water can reasonably be carried, and camps are normally seated within a kilometer of a water course. A part of the country consists of open grass plains, but the herds are never built camps there. Camps are invariably seated among trees or rocks. By the preference among both the eaten herds are assert no rights over land and resources. An individual may live whenever, wherever he likes, and may hunt animals, collect roots, berries and honey, and draw water anywhere in Harza country within a short of restriction. In spite of exceptional number of game animals in their area, the Harza rally mainly on the wild vegetable matter for the food. Probably as much as 80% of the food by weight is vegetable, while meat and honey together account for remaining 20%. Camps are commonly small and wide. रुक जा बेटा, अब एक ना वर्ड आता है स्क्वेंजिंग, बहुत बार वर्ड आया यूज हुआ है वो, अगर आपको पता हो तो। yes, उसका मींस होता है सफाई करना, जो एनिमल्स के ऊपर से वो साफ करके उनको ना पशुओं को खाते थे, एनिमल्स को, वो जो है गैदर्स थे, हंटर्स थे, स्क्वेंजिंग भी करते थे, पशुओं को साफ करते थे, बोन्स भी हटाते थे। तो ये है आगे हम करने वाले, मैं पढ़ता हूँ इसको। क्या आप जानते हैं कि अब तैयारी पूरी तरह से हद्दा आर एस मार्क ग्रुप हंटर्स एंड गैदर्स। हज़ा एक छोटा सा ग्रुप था शिकारियों का, और जो फूड इकट्ठा करते थे। वो कहाँ पे रहते थे? लिविंग इन द विसिनिटी ऑफ लेक यासी, ए साल्ट रिफ्ट वैली लेक, द कंट्री ऑफ द ईस्टर्न हज़ा। ये यहाँ पर रहते थे, लेक के पास रहते थे। ट्राई रोपी सवाना था ये एरिया, यानी कि सूखा एरिया बोल सकते आप उसको। डोमिनेटेड बाय द थॉर्न स्क्रब्स एंड द ट्रीज। यहाँ पर किसी के भंडार के हिसाब से यहाँ पर आपको मिलेंगे थोर्न, यानी कांटेदार झाड़ियाँ मिलेंगी आपको यहाँ पर, क्योंकि यहाँ पे पानी की रखता कमी थी उस समय। एकेसिया ट्रीज मिलेंगे आपको। इज रिच इन द वाइल्ड फूड्स, और ये बहुत ज्यादा भरपूर होता है वाइल्ड फूड्स में। एनिमल्स आर एक्सेप्शनल न्यूमस एंड बर सर्टेनली commoner at the beginning of the century. यहाँ पर जो animals सिर्फ exceptional numerous थे, numerous and were certainly commoner होंगे उस समय के, common होंगे जब शुरुआत हुई century की। elephant हो गया, rhino हो गया, buffalo, jackals, giraffe, zebra, water buck, gazelle, warthog, baboon, lion, leopard and hyena are the common थे उस समय। As are smaller animals, उसमें छोटे animals भी है, जिसमें हेयर है, tortoise है, many others। ये सब animals से कुछ बड़े थे, कुछ छोटे थे, ये सभी common थे। All of these animals, apart from the elephant, are hunted and eaten by the Hadza। सिर्फ किसको छोड़कर? हाथी को छोड़कर दूसरे जितने भी ये animals से उनको शिकार भी करते थे, उनको वो खाते भी थे। The amount of meat that could be regularly eaten without endangering the future of the games is probably greater than anywhere else in the world where hunters and gatherers live or have lived in recent past. यहाँ पर क्या था जी, जो meat का amount होता था could be regularly eaten, वो regular ही खाया जाता था without endangering future को, वो खतरे में नहीं डालते थे कि ये भी सारे animals एक ही दम खत्म कर दो,
और बाद में देखी जाएगी जो भी होगा, अभी इकट्ठा कर लेंगे मीट, क्योंकि जो मीट था खराब हो जाता था तो रोज कर करते रोज खाते थे वो, और वो सिस्टम से कोडिंग चलते थे, वो रेगुलर काम करते रहे अपना, वो वेजिटेबल्स हो गया उसमें आता है, फूड आता है, रूट्स आती हैं, बेरीज आती हैं, द फ्रूट्स ऑफ द बाबाब ट्रीज के भी हैं, थ्रो नोट ऑफन ऑब्वियस ऑफ द कैजुअल ऑब्जर्वर्स इज ऑलवेज एविडेंट इवन एट द हाइट ऑफ द ड्राई सीजन इन द इयर्स ऑफ ड्राउट, जब सूखा पड़ता था तब ये फ्रूट्स के जो पेड़ थे वहां पे, जब वो यहाँ पे भी रहना जरा पसंद नहीं करते क्योंकि किसकी वजह से, क्योंकि ड्राउट की वजह से सूखा पड़ गया तो वहां पे रहते करेंगे क्या, ड्राई सीजन आता जब बारिश नहीं होती थी तब इनको मुश्किल आती थी, तब ये यहाँ पर ज्यादा रहना पसंद नहीं करते थे। The type of vegetables food available is different in 6 months but season from the dry season. जो वेजिटेबल्स थे फूड था वो अवेलेबल होता है 6 month में, जब वेट सीजन आता था, जब बारिश बुरिश का अच्छा मौसम आता होगा, शाल होते पेड़ पौधे तब ये फ्रूट्स वहां से देते होंगे। बट देयर इज नो पीरियड ऑफ शॉर्टेज, शॉर्टेज की कमी नहीं थी। द हनी एंड ग्रब्स ऑफ सेवन स्पीसीज ऑफ वाइल्ड बीज आर ईटन, जो हनी है आपको सभी को पता है जी, उसका भी वो ये शहद भी पीते थे खाते थे। सप्लाईज ऑफ दीज वेरी फ्रॉम सीजन टू सीजन एंड फ्रॉम ईयर टू ईयर, ये सप्लाई होती थी ये सीजन टू सीजन होती थी और ईयर टू ईयर होती थी। सोर्स ऑफ वाटर आर वाइडली डिस्ट्रीब्यूटेड ओवर द कंट्री इन द वेस्ट वेट सीजन बट आर वेरी फ्यू इन द ड्राई सीजन, पानी के स्रोत भी होते थे। जब पानी को हम बात करते जब ज्यादा पानी कब होता होगा, जब बारिश होती होगी तो ड्राई सीजन में कम हो जाता होगा। सिर्फ 5 से 6 किलोमीटर दूर ही जाते थे जहां तक इसकी पहुंच हो पानी, जो आसानी से वो कैरी कर सकते हो, या फिर ये पानी के पास ही कैंप लगाते थे। अगर दूर होकर 5 किलोमीटर से ज्यादा दूर नहीं जाते थे, क्योंकि सारे दिन तो पानी कलेक्ट करने में निकल जाएगा। एंड कैंप्स आर नॉर्मली साइटेड विद इन 1 किलोमीटर ऑफ अ वाटर सोर्स, जिनके कैंप होते थे वो लगभग 1 किलोमीटर के आसपास ही होते थे पानी के। पार्ट ऑफ द कंट्री कंसिस्ट ऑफ ओपन ग्रास प्लेन्स बट द हर्ज़ा नेवर बिल्ड कैंप्स देयर, जो हर्ज़ा थे ओपन प्लेसेस पे घर बहुत कम बनाते थे, कैंप नहीं लगाते थे। कैंप्स आर इनवेरिएबली साइटेड अमंग द ट्रीज और रॉक्स एंड बी प्रेफर्स अमंग बॉक्स, जो इनके कैंप होते ज्यादा लगाते थे अपने पेड़ों के आसपास या गुफाओं में या चट्टानों के आसपास ज्यादा लगाते थे, ये खुले मैदान में कैंप कम लगाते थे। ईस्टर्न हफ्सा एसर्ट नो राइट ओवर लैंड एंड रिसोर्सेज, जो ये लोग थे ईस्टर्न हफ्सा वाले ना तो जमीन को अपना हक जमाते थे ना ही इसके रिसोर्सेज के ऊपर। And individual may live wherever he liked and may hunt animals. जहाँ किसी का दिल करता वहाँ पे रहे, जो उसका दिल करता वो शिकार करे, यानी कि कोई रोक टोक नहीं थी। इंडिविजुअल जहाँ पे मर्जी जा सकता था, रूह कलेक्ट करना, बैल्स कलेक्ट करना, हनी हो गया, ड्रा वाटर हो गया, एनीवेयर इन द हफ्सा कहीं से भी आप निकाल सकते पानी ले सकते थे। कंट्री without any sort of restriction पे पाबंदी नहीं थी वहाँ पर, despite of the exceptional number of game animals in their area, बहुत ज़्यादा इसके बावजूद कुछ exceptional number से जी game animals के इस area में। the Hafsa really mainly on wild vegetables matter for their food, वो ज़्यादा food भी खाना पसंद करता है जो vegetables उनको मिलता था सब्जियों से। probably as much as 80% of their food by weight is vegetable, 80% उनका जो फूड था वो कौन सा था, वेजिटेबल थी फूड। वाइल्ड मीट एंड हनी टुगेदर अकाउंट फॉर द रिमेनिंग 20%, और 20% वो क्या खाते थे, मीट और हनी शहद खाते थे, 80% वेजिटेबल ही खाते थे। कैंप्स आर कॉमनली स्मॉल एंड वाइडली स्प्रेड इन द बेस्ट सीजन, जो इनके कैंप होते थे कॉमन होते स्मॉल कैंप होते थे और पूरे एरिया में फैले होते थे वेट सीजन में। लार्ज एंड कंसंट्रेटेड
near the few available sources of the water in the dry season. और ये कहाँ पर के टाइम होते थे जहाँ पर ये कोशिश करते जहाँ पर नदियाँ हो वो या झील हो वहाँ पर ये अपना कैंप वगैरह पसंद करते थे ड्राई सीजन में भी. This is never any shortage of food even in the time of drought. यहाँ पर this never any shortage यहाँ पर किसी भी कमी नहीं थी ना फूड की ना टाइम की. Even in the time of drought, पानी की कमी नहीं थी drought के सीजन में भी. ये लेटर है जी 1960 में लिखा गया था, जेम्स वुडर बर्न ने लिखा था, एक एंथ्रोलॉजिस्ट है वो, एंथ्रोपोलॉजिस्ट उसने लिखा था ये. ये है जी, ये ना एंथ्रोपोलॉजी एंथ्रोग्राफिक इसको बोलते हैं, स्टडी होती है जी कंटेम्पररी एथिक्स की ग्रुप. इट इज इंक्लूड इन द एग्जामिनेशन ऑफ द देयर मोड्स ऑफ लाइफ livelihood, technology, gender role, rituals, political instruction and the social customs. ये सारे के सारे इसकी जो study करता है इसको है बोलते हैं ethnologist. बेटा आगे बढ़ना आप इसको hunter से. Hunter gatherer societies from the present to the past as you our knowledge of the present day. Hunter-gatherer increased through studies by anthropologists. A question began to be posed was whether the information about living hunters and gatherers could be used to understand past society. Currently, there was two opposing views on the issue. On the side of our scholars who have directly applied specific data from the present day hunter-gatherer society to interpret the archaeological remains of the past. For example, such archaeologists have suggested that the hominid sites dated to Maya along the margins of the Lake Turkana could have been dry season camps of the early humans because such practice has been observed among the Hadza as the Kangsan. On the other side are scholars who felt that the ethnographic data cannot be used for the understanding past societies as the two are totally different. For instance, present-day hunter-gatherer society pursue several other economic activities along with the hunting and gathering. These includes engaging in exchange and trade in minor forest produce or working as paid laborers in the field of neighboring farmers. Moreover, these societies are totally marginalized in the all the senses, geographical, politically, and socially. The conditions in which they live are very different from those of the early humans. Another problem is that there is tremendous variation among living hunter-gatherer societies. These are conflicting data on many issues, such as the relative importance of hunting and gathering, group size, are the movement from place to place. ठीक है आप लोगों, हंटर गैदर सोसाइटी है ये, पहले भी मैंने पढ़ा था इसके बारे में कि जो शिकारी होते हैं और गैदर्स शिकार भी करते हैं और मीट भी इकट्ठा करते हैं, सोसाइटीज थी ये आज भी है और पास्ट में भी थी. एज आवर नॉलेज ऑफ द प्रेजेंट डे हंटर्स गैदर इंक्रीज थ्रू स्टडीज बाय एंथ्रोपोलॉजिस्ट, इनके द्वारा स्टडी की गई जिनकी. The question that began, a question शुरू होता है जी, to be posed was whether the information about living hunters and gatherers could be used to understand past society, जो आज के present के जो हमारे पास hunters हैं, क्या उनकी study करके हम past के बारे में जान सकते हैं. Currently there are two opposing views on the issues, पर दो issues हैं, एक दो views हैं. On the side are scholars हैं जी, who have directly applied specific data from present day, जिन्होंने सीधा present day से data उठाया है hunter gatherer society वाला, to interpret the archaeological remains, उन्हें interpret के जी किसको जी, जो हमें अवशेष मिले हैं जी इसके जी past के. For example, some archaeologists have suggested that the hominid sites dated to Maya along the margins of lake
Turkana could have been tri-season camp of early humans because such a practice has been observed among the Hadza and the Kungsan. ये area का नाम है Kungsan. उसने ये बोला है example सीधा दिया है जो मेरे जो पूरा भी तो जिसको हम खोज करते हैं जो archaeologist है तो ये suggest किया था कि that the hominid sites तो यहाँ पर जो hominid sites थी ये है जी कितनी बैक है जी 2 माया सबता बैक है along the marginal of lake बिल्कुल जो नदी है लेक है तुर्काना could have been dry ये dry हो सक हो गई होगी past में और वहाँ पे जो अर्ली ह्यूमन के कैंप लगे थे बिकॉज सच ए प्रैक्टिस ही हैज बीन ऑब्जर्व इसको ऑब्जर्व किया गया है जी अमंग द हद्जा एंड द कंसर्न हद्जा के लोगों के बीच में कंसर्न के बीच में ये किया गया है जिसको ऑब्जर्व किया गया है ये प्रैक्टिस होती थी ऑन द अदर साइड द स्कॉलर हु फील दैट एथनोग्राफिक डेटा कैन नॉट बी यूज्ड फॉर अंडरस्टैंडिंग पास्ट सोसाइटी एज द टू आर टोटली डिफरेंट जो कुछ और स्कॉलर्स हैं उन्होंने इसको बिल्कुल ही नज़रअंदाज किया है वो डिफरेंट है उनके व्यूज इसके मुकाबले जो पास्ट सोसाइटी को लेकर उनके जो डिफरेंट व्यूज हैं फॉर इंस्टेंस प्रेजेंट डे हंटर्स गैदर सोसाइटी परस्यू सेवरल अदर इकोनॉमिक एक्टिविटी अलोंग विद द हंटिंग एंड गैदर उनका ये मानना है जो आज का प्रेजेंट गैदर है जो हंटर है शिकारी है वो अपनी जीवन को चलाने के लिए अपने बच्चों का पेट पालने के लिए दूसरी एक्टिविटी भी करता है क्रिमिनल एक्टिविटी भी करता है दिस टूर्स एंगेजिंग इन एक्सचेंज एंड ट्रेड इन द माइनर फॉरेस्ट प्रोड्यूस वो क्या करता है छोटी छोटी जंगली चीजें जड़ी बूटियां हो गई फ्रूट्स हो गए वो बेच देता है मार्केट में यानी कि उसको सेल करता है ट्रेड करता है या फिर काम करता है जी पेड वर्कर के रूप में भी काम करता है दिहाड़ी के रूप में फील्ड में भी काम करता है नेबरिंग फार्मर के पास मोरएवर दीस सोसाइटीज आर टोटली मार्जिनलाइज्ड इन द ऑल सेंस ये छोटा सा है ग्रुप वैसे मार्जिनलाइज्ड इन सेंस में ज्योग्राफिकली पॉलिटिकली एंड सोसाइटी सोशली द कंडीशन इन व्हिच दे लिव आर वेरी डिफरेंट फ्रॉम दोस ऑफ ह्यूमन अर्ली ह्यूमन क्योंकि आज के इंसान के पास चाहे वो हंटर भी है लेकिन उनके पास सोर्स बहुत है जी अपनी लाइफ को स्पेंड करने के उसके पास अच्छे साधन भी हैं आज चाहे वो शिकारी है लेकिन उनके पास बाइक भी है और उनके पास अच्छे साधन हैं अच्छे कपड़े हैं पहनने के लिए वो इनके ऊपर डिपेंड नहीं करते सारा का सारा वो पास्ट से उनका बिल्कुल डिफरेंट है उनका ये मानना है ये पढ़ना बेटा आगे Also, there is a little consequence regarding this division of labor in the food procurement. Also, today generally women gather and men hunt. There are societies where both women and men hunt and gather and make tools. In any case, the important role of women in contributing to the food supply in the society cannot be denied. It is perhaps this. factor that ensures a relatively equally role for both women and men in present day hunter gatherers societies also there are variation while this may be the case today it is difficult to make any such reference for the past ठीक है जी उसने एक प्रॉब्लम और भी बताई बहुत सारी वेरिएशन है जी जो हंटर्स हैं जो आज के हंटर्स हैं लिविंग हंटर्स गैदर सोसाइटीज हैं उनके अंदर कन्फ्लिक्टिंग है जी डाटा वो मैनी इश्यूज हैं उनके बीच में सच एज द रिलेटिव इंपॉर्टेंस ऑफ द हंटिंग एंड द गैदरिंग जो सबसे इंपॉर्टेंट है वो रिलेटिव है जी किससे रिलेटेड है जी हंटिंग से और गैदरिंग से ग्रुप साइज को लेकर भी उनके ऊपर बहस की जा सकती है उनकी मूवमेंट को लेकर भी बहस की जा सकती है प्लेस टू प्लेस को भी लेकर बहस की जा सकती है आदर देयर इज अ लिटिल कॉन्सिक्वेंसेस कुछ नतीजे हैं जी ऐसे कॉन्सेंसस रिगार्डिंग द डिवीजन ऑफ लेबर इन फूड प्रोक्योरमेंट लेबर इन फूड प्रोक्योरमेंट तो बेटा खरीदारी करना किसकी फूड की आदर टुडे जनरली वुमेन गैदर एंड मेन हंट आज में क्या है औरतें फूड इकट्ठा करती जो आदमी वो हंट करते थे और वो
खाना भी इकट्ठा करते थे उनको, वो टूल्स भी बनाते थे अपने. एनी इन एनी केस, किसी भी केस में द इम्पोर्टेंस रोल ऑफ द वीमेन इन द कंट्रीब्यूटिंग इन टू द फूड सप्लाई इज सच दैट इट कैन नॉट बी डिनाइड. सबसे बड़ी बात है कि जो लेडीज का जो कंट्रीब्यूशन है फूड सप्लाई में, हम उसको डिनाई नहीं कर सकते, ऐसे समाज में मना नहीं कर किया जा सकता. इट्स परहैप्स दिस फैक्टर दैट इंश्योर देयर रिलेटिवली इक्वल रोल फॉर बोथ वीमेन एंड मेन इन द प्रेजेंट डे हंटर गैदर सोसाइटीज. और शायद यही फैक्टर है जी जो इंश्योर करता है रिलेटिविटी इक्वल रोल था जी वीमेन का मेन के साथ प्रेजेंट डे हंटर गैदर सोसाइटी के अंदर. आज देयर आर वेरिएशन है जी बहुत सारी. बट while this may be the case studies study ki ja sakti hai, it is difficult to make any such inferences for the past. Aur mushkil hai ji iske bare past ke bare mein zyada na kitne dekho tab chapter kitna gaya hai. Hai to bas ek hi hai ye. Happy log padhna aap. For several million years, humans lived by hunting wild animals and gathering wild plants. Then between 10,000 and 4,500 years ago, people in different parts of the world learned to domesticate certain plants and animals. This led to development of planting and development of farming and pastoralism as a way of life. The shift for foraging to farming was a major turning point in the human history. Why did this change took place at this point of time? The last ice age comes to an end about 13,000 years ago, and with the warmer weather, better condition prevailed. As a result, condition were favorable for the growth and grasses such as the wild barley and wheat. At the same time, an open forest and grassland expanded. The population of certain animal species such as wild sheep, goat, cattle, pig, and donkey increased. What we find is that human societies began to gradually prefer areas that had abundance of wild grasses and animals. Now, relatively large permanent communities occupied such areas for the most parts of the year, with some areas being clearly preferred. A pressure may have been built to increase the food supply. This may have triggered the process of domestication of the plants of certain plants and animals. It is likely that combination of factors which included climate change, population pressure, a greater reliance on and knowledge of few species of plants such as wheat, barley, rice, and millets, and animals such as sheep, goat, cattle, donkey, and pig played an important role in the transformation. One such area where farming and pastoralism began around 10,000 years ago was the Fertile Crescent extending the Mediterranean coast as the Zagros Mountains in Iran. And with the introduction of the agriculture, more people began to stay in one place for the even longer period that they had done before. Thus, permanent houses began to be built of mud bricks and even stone. There are some of the earliest villages known to be archaeologues. Farming and pastoralism led to introduction of many other changes, such as making of pots in which a store grain and other produce, and to cook food beside new kinds of stone tools came into use. लाखों सालों से जो इंसान था वो शिकार करता था, और जो एनिमल्स थे या प्लांट्स फूड वहां से कलेक्ट करता था वाइल्ड प्लांट से. ये है जी बात 10,000 से लेकर 4,500 साल पहले की है. जो लोग थे डिफरेंट पार्ट्स ऑफ द वर्ल्ड, उन्होंने क्या सीखा जी, लर्न टू डोमेस्टिकेट सर्टेन प्लांट्स एंड एनिमल्स. उन्होंने बहुत सारे जानवरों को और प्लांट्स को क्या किया जी, डोमेस्टिकेटेड होते जी पालना. जैसे आपने कुत्ता पाल लिया, आपने मैंगो लगा लिया, एप्पल लगा लिया, डोमेस्टिकेटेड होता है करना. इससे क्या हुई, डेवलपमेंट होनी शुरू हो गई जी फार्मिंग की. और पेस्टोलाइज लाइफ होती है जी जब आप चरवाहे
जब पशु चरते हैं जाते हैं खेतों में चरने के लिए उसको बोलते हैं फोर्सिंग होता है जी लोहारी का काम करना टूल्स बनाने वाले उसको बोलते थे हम ये फार्मिंग में हम शिफ्ट हो गए थे बहुत ज्यादा टर्निंग पॉइंट आया जी इंडस्ट्री के अंदर ये चेंजेस थे जो वाइड चेंजेस थे एक प्लेस इन पॉइंट ऑफ दिस पॉइंट ऑफ टाइम ये बदलाव इस समय पर क्यों आए क्योंकि इंसान काफी लाखों सालों से धरती पर रह रहा था और धीरे धीरे इसके अंदर बदलाव आना एवोल्यूशन होना तो ये एक नॉर्मल सी बात जब उसका माइंड डेवलप हुआ तो उसके अंदर ये चीजें सीखने की जानने की इच्छा भी जागी और उसने एनिमल्स को या हंटिंग को प्लांट्स को डोमेस्टिकेट किया तब ये खेती बड़ी तब स्टार्ट हुई ये लास्ट आइस एज है जी जब हिमयुग बोलते हैं उसको जब उसका एंड हुआ या 13,000 साल पहले की बात है तब बहुत ज्यादा गर्म था ये एरिया बेटर कंडीशन थी प्रिवेल्ड पहले वार्मर था विद दैट वार्मर फिर बेटर कंडीशन आ गई प्रिवेल्ड इसका रिजल्ट क्या निकला जी कंडीशन वर फेवरेबल फॉर द ग्रोथ ऑफ ग्रास फिर जब सेट सिस्टम सेट हो गया फिर ये ग्रास उगने के लिए कंडीशन थी बहुत अच्छी थी जैसे कि विद बेरली एंड बीट यहाँ पर आप गेहूं भी उगा सकते हो गेहूं के लिए और किसके लिए जी जौ के लिए इसी समय पर ओपन फॉरेस्ट थे जी एंड ग्रास लैंड भी एक्सपेंड हो गया जी जो मैदान होते थे उसके ग्रास के जो पॉपुलेशन थी सर्टेन एनिमल्स जैसे स्पीसीज हो गए जी वाइल्ड शीप गॉड कैटल पिग डॉगी ये बढ़ते गए और जो ह्यूमन सोसाइटीज थी वो भी उसने ग्रेजुअली अपना इस एरिया पर अपना रहना शुरू कर दिया धीरे धीरे वो वाइल्ड ग्रास एंड एनिमल्स के साथ नाउ रिलेटिवली लार्ज परमानेंट कम्युनिटीज ऑक्यूपाइड सच एरियाज फॉर द मोस्ट पार्ट्स ऑफ देयर ईयर बहुत सारे एरिया को वो कवर करते थे खेती बाड़ी के लिए वहीं पर रहते थे जो सब एरिया जिस क्लासिफाई किया उसको क्लियरली प्रेफर्ड यानी कि सफाई की जाती थी वहां पर क्या करते थे ए प्रेशर मे हैव बिल्ट अप टू डिक्रीज द फूड सप्लाई के ऊपर उनका प्रेशर होता था कि तब वो फूड सप्लाई कर पाए दिस मे हैव ट्रिगर्ड द प्रोसेस ऑफ डोमेस्टिकेशन ऑफ सर्टेन प्लांट्स एंड एनिमल्स इसी की वजह से जो प्रोसेशन था ना प्रोसेस स्टार्ट हुआ जिसका कि पशुओं को और एनिमल्स को प्लांट्स को क्या करना डोमेस्टिकेट करना उनको पालना ये जो कॉम्बिनेशन था जी ये फैक्टर है विच इंक्लूड है क्लाइमेटिक बदलाव आए चेंजेस आए of few spices of plants such as wheat हो गया barley हो गया rice millets ये भी हमारे लिए बहुत ज़्यादा beneficial जब ये spices बनी है such as जैसे ये हो गया जी हाँ animal such sheep हो गया goat हो गया cattle हो गया donkey पे भी ये इनको पालने शुरू कर दिया तो बहुत ज़्यादा role play किया था जी आगे जी कि हाँ such a area where farming and pastoralism began around 10,000 years ago एरिया कौन सा है जिसकी बात करते हैं फार्मिंग की पैस्टोरिज्म की ये कब शुरू हुआ 10,000 साल पहले तब फर्टाइल को लैंड मिले जी एक्सटेंडिंग हुआ जी उसका मेडिटेरेनियन कोस्ट से लेकर जैगरोज है जी माउंटेन्स है जी पहाड़ है कहाँ के ईरान के वहां तक का विद द इंट्रोडक्शन ऑफ द एग्रीकल्चर खेती बाड़ी का प्रोडक्शन हुआ मोर पीपल बिगेन टू स्टे इन वन प्लेस फॉर इवन लॉन्गर पीरियड देन दे हैड डन बिफोर इस सब जो लोग थे वो एक जगह पर रहना शुरू कर दिए एक साल भी यानी कि बहुत लंबे समय तक वो स्टे करते थे जो पहले नहीं करते वो करने लगे थे ये जो परमानेंट हाउस उन्होंने बनाने शुरू कर दिए मिट्टी के मड ब्रिक्स बनाई जी पीट की मिट्टी की ईंटें बनाई और इवन की स्टोन पिक के भी उन्होंने घर को यूज किया उसको पत्थरों के साथ भी करता है ये है जी अर्लीस्ट विलेज जानते हैं जी जो अर्लीस्ट है फ्रॉम एंड द पैस्टोरिज्म फार्मिंग से ये पैस्टोरिज्म की तरफ बढ़े जी इंट्रोडक्शन हुआ जी मैनी अदर्स बहुत सारे बदलाव आए जी किसके अंदर कोर्ट्स बनाने के अंदर स्टोर करने जो अनाज को स्टोर करने थे तभी स्टोर करने के लिए उसको वस्त्रों की जरूरत पड़ती थी एंड टू कुक फूड और खाना बनाने के लिए भी बिसाइड न्यू काइंड ऑफ स्टोन टूल्स केम इनटू यूज बहुत सारे टूल्स उनको यूज करने लगे हम ग्रेजुअली धीरे धीरे पीपल बिकेम फैमिलियर विद द मेटल्स सच एज कॉपर एंड टिन लोगों को किस चीज की जानकारी कॉपर की और टिन की ये जो मेटल्स थे सबसे बड़ी बात जो पहिया था आविष्कार किसका जी व्हील का उसने बहुत बड़ा रोल प्ले किया जी पोर्ट बनाने में और ट्रांसपोर्टेशन ऑफ द बहुत ज्यादा बदलाव आए ट्रांसपोर्टेशन यानी कि आवाजाही के साधन पे भी केम इन टू यूज
5000 साल पहले जो इवन लार्जर कॉन्सेंट्रेटेड से ऑफ पीपल बिगन टू लिव टुगेदर इन सिटीज, लोग ऐसे भी विशेष मिले कि लोग शहरों में रहना शुरू हो गए थे। ये क्यों हुआ, कैसे हुआ, इसको हम अगले चैप्टर में रीड करेंगे। जोत, वी हैव डन दिस चैप्टर, ठीक है जी? यस सर। एक बात करूंगा मैं आपके साथ, लंबी चौड़ी बातें नहीं करते, फिर मैं क्लास एंड कर रहा हूँ इसके साथ ही। ये ना एक बुक आती है जी, सुपर रिफ्रेशर, ठीक है? हाँ जी सर। हेल्प बुक है, वो जरूर लेके आना आप। ओके सर। नया एडिशन समझे प्लस वन के लिए। ओके सर। हाँ जी सर। कल को चैप्टर टू का देखते हैं, थोड़ा टफ था। ओके बाय। ओके सर। ये क्लास ये फिनिश हो गई है।